तो दोस्तों आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो पर। और आज अपन को मिला है पत्थर लाने का ऑर्डर। ठीक है गाइज, तो अभी नदी जाएंगे। ठीक है, 5-6 किलोमीटर दूर। और चढ़ाई कैसा है ना कैसा अभी पता नहीं है, तो अपन सीधा चलते हैं नदी की ओर। और आपको दिखाता हूँ क्या है कैसे। फिर लास्ट में बताऊँगा कितने में बात हुआ था, कितना कमाई हुआ आज का। ठीक है गाइज, तो अभी सीधा अपना मॉन्स्टर लेते हैं और नदी की ओर निकल पड़ते हैं। और अभी टाइम हो रहा है सुबह का 6 बज रहा है। ठीक है, ट्राली है बैठ के एक साइड होते।
चालू है ना। एक नंबर में मतलब 4 नंबर मतलब लोड में हो। इंजन ले का पे सीधा इंजन ले। हाँ ले का जाबे सीधा कहा होगा नहीं मोरो पर लगे लुगा है।
अभी मैं घर आ चुका हूँ गाइज़, और मेरा ट्रिप का बात हुआ था 1200 रुपये, पथरा का 1200 रुपये, ठीक है। तो टोटल 2400 रुपये लगा निपनिया के लिए, और 5-6 किलोमीटर दूर था। और मेरे को टाइम लग गया, अभी 9:30 हो रहा है, और मैं गया था 6 बजे। और लेवल लोग 2 ट्रैक्टर भरे, 2 ही जन आए थे, उसके वजह से टाइम लगा गाइज़, ठीक है। तो अभी 3 घंटा मान के चलो लग गया अपने को। तो जय हिंद। वीडियो अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब गाइज़।